हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अनदर सेशन ऑफ फंडामेंटल्स ऑफ सॉइल साइंस बीइंग ब्रॉट अप बाय क्रॉपकॉस, वन ऑफ द लार्जेस्ट इंस्टीट्यूट फॉर एग्रीकल्चरल प्रोग्राम फॉर योर सेमिस्टर एंड ऑल्सो फॉर ऑल योर कंपिटिटिव एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू, बोथ फॉर योर हायर स्टडीज एंड ऑल्सो फॉर योर जॉब ओरिएंटेड एग्जामिनेशंस. So not only agriculture, our wings are stretched to horticulture, sericulture, fisheries and allied subjects. And the highlighted exams, you can see IBPSFO, NABARD, Food Corporation of India, FSSAI, CWC, SIDS, Agriculture Supervisor and all your state agricultural exams, which is being brought up by the Public Service Commissions of states. Okay. So, I, Abhishek Pal, will be your educator as always for this subject, and today we will continue with one of the topics of soil forming processes, that is we will be seeing the intrazonal processes. So, those who have followed my last classes, you all know that what we were discussing about, what we learned. So we started with the soil forming processes, basic processes, that is addition. Just in a nutshell, in a quick discussion, in a minute I'll tell you whatever we have discussed and then we'll continue so that you can get the sequence. Okay, so ye hum sabse pehle dekhe the ki jo basic processes hai, addition, losses, transformation and translocation. Then we have seen the fundamental processes, humification, alluviation, eluviation and horizonation. Subsequently we have seen the specific pedogenic processes. First isme hum dekhe the jo zonal pedogenic processes, calcification, uske baad hum dekhe the podzolization, then we have seen lateralization, and then we have studied about the intrazonal pedogenic processes, that is glissation. And today we will commence with the topic of salinization. Subsequently hum dekhenge solidization kya hai and uske baad hum study karenge about pedodermation. So I thank you for the feedbacks. Jo log mujhe personally aap log message kiye ho ki that sir topics bahut interesting the, and some of you have told me to give more questions, some objective oriented questions. So objective sessions bhi rahega, साथ साथ में थ्योरी सेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका कंसेप्ट बिल्डअप करता है. अभी जो मैं आपको कन्वे कर रहा हूँ, दिस विल हेल्प यू टू बिल्ड अप योर कंसेप्ट, ताकि आप कभी ना भूलो या एक बार आपको ये याद हो जाए हमेशा के लिए, उसके बाद जाके हम ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे. ओके, सो सब पहले थ्योरी पढ़ना पड़ता है, उसके बाद विल स्टडी एमसीक्यूज. ओके ओके, सो रेडी, स्टार्ट करते हैं आज का क्लास. एंड दोज़ हू हैव नॉट सब्सक्राइब्ड आवर चैनल, प्लीज प्लीज सब्सक्राइब टू क्रॉप कोर्स. And also subscribe to our Telegram link for daily quizzes and sessions. Okay, so let us start. Salinization. Actually, क्या होता है कि एक PPT में it's not actually possible कि मैं सब inputs एक साथ compile करूँ. तो मैं वही inputs compile करता हूँ जो highlighted है, जो pronounced है. Subsequently जो मैं बोलता हूँ आप लोग please मेरे speaking पे focus कीजिए. मैं बहुत important जो points है वो मैं मेरे स्पीकिंग में कवर कर जाता हूँ. ओके, सो आपको फिगर आउट करना है एंड आपको साथ में लिखना भी है. ओके, सो सेलिनाइजेशन, सो सेलिनाइजेशन जो है, सेलिनाइजेशन मींस सेलाइन. ओके, जिस प्रोसेस से सेलाइन सॉइल फॉर्मेशन होता है उसको हम बोलते हैं सेलिनाइजेशन. क्लियर? सो बेसिकली क्या है, इन आवर वर्ल्ड वी नो वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल. ओके, सो ये जितने भी हमारे सॉइल है, सम अमाउंट ऑफ सॉल्ट्स, मतलब कुछ अमाउंट ऑफ सॉल्ट्स हर जगह प्रेजेंट है. ऐसा आपको कोई भी सॉइल नहीं मिलेगा कि जहां पे 0.11% भी सॉल्ट नहीं है. बट सॉल्ट होने से प्रॉब्लम नहीं है. प्रॉब्लम कब है कि जब The concentration of these salts ये इतना level तक increase कर जाता है that it affects
क्रॉप ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। जब जाके ये प्लांट के फिजियोलॉजिकल प्रोसेस में, प्लांट के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में, प्लांट के ग्रोथ फेजेस में जाके इफेक्ट करता है, तब जाके प्रॉब्लम है। क्लियर? सो बेसिकली सेलाइन सॉइल्स कहां पे पाया जाता है, वी ऑल नो। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, प्लीज नोट कीजिएगा। सेलाइन सॉइल जो है वो ड्राई एंड एरिड कंडीशन में पाया जाता है। ओके, एरिड प्लस सेमी एरिड, टू बी मोर स्पेसिफिक आप बोल सकते हो कि डेजर्ट एरियाज में। ओके, जो सहारा डेजर्ट है, देन आपका चिली, ओके, देन थर्ड डेजर्ट, ओके, देन और भी बाकी जगह में आपको ये सॉल्स मिलेगा। ओके, स्टेट की बात करें तो राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, सेलाइन सॉइल, यस यू कैन ऑल्सो गेट इट इन महाराष्ट्र। ओके, इन दिस एरियाज में आपको सेलाइन सॉइल्स आपको मिलेगा। ओके, मेनली सेलाइन सॉइल का जो मेजर क्लासिफिकेशन है, दैट हाइलाइट्स इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स इन टर्म्स ऑफ पीएच, इन टर्म्स ऑफ ईसी, इन टर्म्स ऑफ ईएसपी एंड इन टर्म्स ऑफ एसएआर। ओके, सो जो पीएच है वो सेलाइन सॉइल का, वो आपका सेलाइन सॉइल का जो पीएच है, दैट इज लेस देन 8.5, मींस 7 के ऊपर, 7 इज इक्वल टू 7 के ऊपर रहेगा, लेकिन 8.5 के नीचे रहेगा सेलाइन सॉइल का पीएच, ध्यान से याद रखिएगा। ओके, जो आपका ईसी है वो दैट विल बी मोर देन 4 डेसीसाइमेन पर मीटर। ओके, एंड जो आपका ईएसपी है वो रहेगा 15। ऑलराइट, सो बेसिकली ये जो एरियाज है जहां पे आपका क्लाइमेटिक वेरिएशंस बहुत ज्यादा है, मींस देयर इज नो रेनफॉल, मतलब प्रेसिपिटेशन नहीं है। ओके, मींस देयर इज नो रेनफॉल, बट द इवापोरेटिव डिमांड और द इवापो ट्रांसपिरेशन डिमांड इज हायर, उस जगह में सेलाइन सॉइल्स आपको ज्यादा मिलेगा। आप ये फिगर को आप एक बार देखिए, प्लीज टेक अ लुक इनटू दिस फिगर, आपको व्हाइट कलर के पैचेस मिलेंगे सरफेस सॉइल में। ओके, यू गेट व्हाइट कलर पैचेस इन द सरफेस सॉइल। ओके, सो ये व्हाइट कलर के पैचेस कहां से आया? That has happened because जो salts है वो completely leach down नहीं हो पाया। क्यों leach down नहीं हो पाया? Because there was lack of rainfall और lack of percolating water. Okay? Due to this, what happened? On the other hand, जब evapotranspirative demand भी बहुत ज़्यादा high है, वो salts एकदम surface में आ चुके हैं। Okay? तो जब ये soil, ये जो concentration है, okay, जब चार से ज्यादा, इसी मतलब व्हाट, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, दैट इज द अमाउंट ऑफ सोल्यूबल सॉल्ट प्रेजेंट इन द सॉइल, जब चार के ऊपर चला जाएगा, एंड इट विल बी इन एन अमाउंट, जब ये अपना क्रिटिकल लिमिट क्रॉस कर जाएगा, इट विल हैम्पर द प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट एंड द फिजियोलॉजिकल प्रोसेस ऑफ प्लांट्स। प्लांट में डेफिशिएंसी होगा, टॉक्सिसिटी होगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होगा। ओके, तब जाके हम बोलेंगे कि दिस इज अ प्रॉब्लमेटिक सॉइल फ्रॉम एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू। ओके, अगर सिंपल आपके मिट्टी में सॉल्ट है, चाहे वो 0.001% ही क्यों ना हो, चाहे ज्यादा हो, दैट इज नॉट ए प्रॉब्लम। ओके, प्रॉब्लम अराइजेस व्हेन द प्लांट ग्रोथ इज इफेक्टेड, तब जाके दिस सेलाइन सॉइल इट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ प्रॉब्लमेटिक सॉइल फ्रॉम एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू, ध्यान में रखना ये कंसेप्ट आप। ओके, सो प्रॉब्लमेटिक सॉइल एक ऐसा टाइप का सॉइल है जिसमें, जिसका केमिकल कंपोजिशन, जिसका प्रॉपर्टीज, जिसका कैटायंस एंड एनायंस ऐसे कंडीशन में है कि दैट इट हैम्पर्स द प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। ओके, मींस प्लांट सफर्स इंजुरीज, डैमेज, टॉक्सिसिटी, डेफिशिएंसी, ऐसे प्रॉब्लम्स होता है प्लांट में। सो सेलाइन सॉइल एंड एल्कालाइन सॉइल, ओके, ये दो ऐसे टाइप के सॉइल है जो प्रॉब्लमेटिक सॉइल के अंदर आते हैं। प्लस एक सॉइल है सेलाइन प्लस एल्कली, जिसको हम बोलते हैं सेलेन एल्कली, मींस इट हैज द कंबाइंड प्रॉपर्टीज ऑफ बोथ सेलाइन एंड एल्कली सॉइल। ओके, एसिडिक सॉइल भी प्रॉब्लमेटिक सॉइल के अंदर आता है, जैसे अगर जब पीएच 4 के नीचे चला जाएगा तब बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, एंड दैट सॉइल, उसको हम क्या बोलते हैं, वी कॉल दैट सॉइल एज एसिड सल्फेट सॉइल और कैट क्ले, जब पीएच 4 के नीचे आएगा। ये जो मैंने अभी बोला आपको कैट क्ले, दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ जेआरएफ, जब मैंने अप्लाई किया था एंड द ईयर ऑन विच आई क्रैक्ड, ओके, मोस्ट प्रोबेबली 2017। ओके,
तब का क्वेश्चन है ये, मीन्स 3 साल पहले, ज्यादा नॉट दैट ओल्ड, तब आया था कि क्वेश्चन ऐसा आया था कि एसिड सल्फेट सॉइल्स आर ऑल्सो नोन एज, चार ऑप्शन दिया गया था, तो कैट क्ले विल बी द करेक्ट आंसर। तो कैट क्ले क्यों? क्योंकि कैट मतलब कैट क्ले, तो कैट जो वो सरफेस जो है दैट इज टू शाइन लाइक द आईज ऑफ ए कैट, इसलिए उसको कैट क्ले बोला जाता है। ओके चलो वो अलग कंसेप्ट है। ओके सो सेलेंसोल को हम सोलनचक भी बोलते हैं। ओके अनदर नेम फॉर सेलेंसोल इज सोलनचक। ओके सो यू जस्ट रिमेंबर द नेम हियर। एंड एरियाज विथ हाई ब्रैकिश वाटर, ओके हाई इवापोरेशन, मैंने आपको पहले ही बताया था, एरिड क्लाइमेट प्लस यहाँ पे सेमी एरिड क्लाइमेट भी आपका आ सकता है। ओके तब जाके सेलाइन सॉइल फॉर्मेशन होगा। अब पॉइंट ये है कि कौन कौन से मेजर सॉल्ट्स है, मैं आपको बहुत देर से बता रहा हूं कि सॉल्ट सॉल्ट सॉल्ट, तो विच आर द सॉल्ट्स, ऐसा तो नहीं कि सभी सॉल्ट्स वर्ल्ड में जो है ऑल दैट लीड्स टू सेलाइन सॉइल, नो, स्पेसिफिक सॉल्ट्स लाइक सल्फेट्स क्लोराइड्स, ओके दीज आर द मेन सल्फेट्स एंड क्लोराइड्स प्लस कार्बोनेट्स एंड बाइकार्बोनेट्स भी हो सकता है। ओके ऑफ विच एलिमेंट्स, व्हाट आर द कैटायंस, ओके एवरी कैटायन इज एकॉम्पनीड बाय वन एनायन इन दिस केस, सो जो मेजर कैटायंस है दैट इज कैटायंस मतलब पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स, बस एक लाइन से याद रखना, एनायन मतलब नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स। ओके सो आई होप ये सब कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्लियर है। ओके सो कैल्शियम मैग्नीशियम एंड एनए सोडियम, ओके पोटेशियम जनरली नहीं होता, ओके पोटेशियम इज नॉट जनरली यू नो कंट्रीब्यूटिंग टू सॉइल सेलिनिटी, बट इन सम केसेस डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशंस इट मे, तो मेजर आपका जो सेलाइनेशन में रहेगा आपका कैल्शियम एंड मैग्नीशियम। ओके और जो सोडियम है वो आपका एल्कालाइन सॉइल क्रिएट करेगा। ओके पीएच मोर देन 8.5, अभी हम जाएंगे उस पर, पहले आपका जो सेलाइनाइजेशन का टॉपिक है वो मैं क्लियर कर देता हूं। ओके सो एग्जाम में अगर पूछा गया व्हाट आर द मेजर सॉल्ट्स, यू विल राइट दिस ऑफ कैल्शियम एंड मैग्नीशियम। ओके सो दिस इज द मेजर बेसिक थिंग अबाउट सेलाइनाइजेशन। ओके एंड यस सी दिस पॉइंट, पीएच मैंने आपको बताया था मोर देन 8.5 मतलब लेस देन 8.5 होगा, 8.5 सुपर जाएगा तो वो एल्कलाइन कैटेगरी में चला जाएगा। ओके ग्राउंड वाटर इज हाई सॉल्ट्स मूव इन एन अपवर्ड डायरेक्शन बाई कैपिलरी एक्शन अंडर हाई इवेपोरेटिव डिमांड, जो मैंने क्लाइमेट का कंसेप्ट अभी आपको बताया, तो बाई कैपिलरी एक्शन मीन्स कैपिलरी वाटर आपको बताया गया है, सो बाई दैट एक्शन हम देखेंगे इसको जब हम सॉइल वाटर स्टडी करेंगे। सो एक अपवर्ड फोर्स होता है, ओके ग्रेविटी फोर्स को बीट करते हुए, ओके सो दैट टेक्स द सॉल्ट अपवर्ड इन द सॉइल सर्फेस, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे कलर। ओके नेक्स्ट लास्ट पॉइंट इज वाटर ऑन इवेपोरेशन लीव सॉल्ट ऑन द सर्फेस एंड एट सम डेप्थ मेकिंग इट ए सेलाइन होराइजन। ओके समझ में आया, सो ये जो ऐसा नहीं कि ये सरफेस में ही है, इसका जो नीचे प्रोफाइल है वहां पे भी इसके डेप्थ में भी आपको सॉल्ट्स मिलेंगे। ओके जब हम यहाँ पे प्रोफाइल देख करेंगे तब हम उसको देख सकते हैं। ओके जो भी लेयर से कंप्लीट प्रोसेस अब हम उसको देख सकते हैं। अरे सो अब बात है कि किस कंडीशंस में और क्या क्या इनपुट से द सॉइल कैन रेंडर सेलिनिटी और किस कंडीशन में हो सकता है। सबसे पहला है रॉक्स एंड मिनरल्स। ओके मैंने ये मेंशन नहीं किया यहाँ पे बट यू हैव टू बी अटेंटिव एंड लिसन, रॉक्स एंड मिनरल्स। तो रॉक्स मिनरल्स मतलब क्या, ऑब्वियसली हम वेदरिंग हम लोगों ने पढ़ा है। ओके ओके सो रॉक इज ए कंपोजिशन ऑफ मेनी मिनरल्स, मोनो मिनरलिक भी हो सकता है एंड इट मोनो मीन सिंगल एंड इट कैन ऑल्सो बी ऑफ मल्टीपल मिनरल्स। ठीक है सो सबसे पहला है हैलाइट। हैलाइट का फॉर्मूला आपको आपका क्या है, NaCl। ओके हैलाइट इज इसमें आपका सोडियम है। ओके क्लोराइड, ये देखो आपका क्लोराइड Cl आ गया, क्लोराइड मैंने यहाँ पे लिखा है क्लोराइड। ओके सो दिस इज आपका सॉल्ट का कंटेंट बहुत ज्यादा है इस रॉक में इन सेलाइन। फिर आपके जिप्सम, यू कैन टेक जिप्सम में आपका कैल्शियम ज्यादा है, तो जहां जहां ये सब ज्यादा है देयर यू हैव टू कंसीडर डोलोमाइट। ओके डोलोमाइट में मैग्नीशियम भी है कैल्शियम भी है। ओके फॉर्मूला ऑफ डोलोमाइट इज CaMgCO3 = कैल्शियम प्लस मैग्नीशियम। ओके देन आप एपेटाइट ले सकते हो, उसमें भी कैल्शियम है। तो मैंने अभी 5 आपका रॉक्स का नाम बताया, रिपीटिंग अगेन एपेटाइट जिप्सम कैल्साइट
डोलोमाइट, एंड जो सबसे पहले मैंने बताया था NaCl. ओके, सो ये है आपका रॉक्स. ओके, जो मे बी वन ऑफ द फैक्टर लीडिंग टू सेलेनाइजेशन ऑफ सेलाइन सेल. क्लियर. नेक्स्ट हम देखते हैं और क्या हो सकता है. ओशन वाटर, जो समुद्र का पानी है वो ऑलरेडी बहुत ज्यादा उसमें सॉल्ट है. ओके, सो 85% ऑफ द वाटर इज हैविंग सोडियम क्लोराइड, NaCl है. ओके, तो अगर आप वो वाटर यूज करेंगे फॉर योर इरिगेशन पर्पस एंड इन द फील्ड क्रॉप, सो दैट कैन लीड टू सेलेनाइजेशन और इंक्रीज द कंसेंट्रेशन ऑफ सॉल्ट्स. ओके, देन आपका इकोनॉमिक एक्टिविटीज. इकोनॉमिक एक्टिविटीज मीन्स जो भी फार्मर्स करते हैं, लाइक सपोज आप मान लीजिए कि कहीं पे क्रॉपिंग हो रहा है बट वहां पे एडिक्वेट ड्रेनेज सिस्टम नहीं है. ओके, देयर इज नो एडिक्वेट ड्रेनेज, तो तब जाके ऐसे कंडीशंस में जो सॉल्ट वाटर का जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाता है. ओके, सो इन सच केस इट मे लीड टू द एक्युमुलेशन ऑफ सॉल्ट्स इन द सॉइल. ओके, सो इतना तक ही है सेलेनाइजेशन का कंसेप्ट. ओके, आई होप आप सबको समझ में आया. एग्जाम में ये जरूर आएगा क्वेश्चन, एक ना एक क्वेश्चन जरूर उठेगा इस टॉपिक से, सेलेनाइजेशन के टॉपिक से, बहुत इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट हम देखते हैं सोलोडाइजेशन. ओके, सो सोलोडाइजेशन को हम एल्कालाइनाइजेशन भी बोल सकते हैं. ओके, सो इसमें जो चीफ मेटल है, द चीफ कंस्टिट्यूएंट, वो है आपका Na. Na क्या है? Is it anion or cation? It is a cation because it is having positive charge and ये sodium है. ओके, सो सोलोडाइजेशन मतलब यहाँ पे, वहाँ पे सोलोडाइजेशन में क्या था? Accumulation of calcium and magnesium mainly. And यहाँ पे accumulation of sodium salts, ठीक है, on the exchange complex. Means exchange complex means जहाँ पे ions exchange होता है, maybe between the plant roots and the soil solution. Okay, ये भी हो सकता है between soil से soil तक भी हो सकता है, जिसको हम contact exchange भी बोलते हैं, solid solid exchange. Okay, so वो है आपका exchange complex. तो वो exchange complex में सोडियम का कंटेंट बहुत ज्यादा हो जाता है. एंड अनदर टर्म फॉर द एल्कलाइनेशन और द एल्कली सॉइल इज, इसको हम सोलोनेट्स बोलते हैं. जैसे हम सलाइन सॉइल्स को व्हाट वी कॉल सोलोनचक, एंड दिस एल्कली सॉइल विल कॉल इट एज सोलोनेट्स. ओके, सो इन सम केसेस जहां पे ऑर्गेनिक मैटर का कंटेंट ज्यादा होता है एंड दैट गेट्स डिसॉल्व्ड. ओके, तो ऑर्गेनिक मैटर जब डिसॉल्व हो जाता है, ओके, इन सम केसेस और ड्यू टू मिक्सिंग ऑफ द सॉइल, जब ये सॉइल के चर्निंग के साथ इट गेट्स फ्रॉम द सरफेस टू सब सरफेस, क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से एंड हाई इवेपोरेटिव ट्रांसपिरेशन की वजह से वो ऊपर आ जाता है. ओके, जैसे हमने कंसेप्ट पढ़ा था कैपिलरी एंड अपवर्ड डायरेक्शन. तो ऑर्गेनिक मैटर का कलर क्या है, हम लोगों ने पढ़ा था जब कॉम्पोनेंट्स ऑफ सॉइल स्टडी कर रहे थे, दैट इज डार्क ब्राउन इन कलर. ओके, एंड ह्यूमस फॉर्मेशन हो गया तो ऑलमोस्ट टू ब्लैक की तरफ चला जाता है, दैट इज हाईली रेजिस्टेंट टू एवरीथिंग. तो ओइंग टू द ब्लैक कलर कोटिंग ऑन द सॉइल सरफेस, इट इज आल्सो कॉल्ड एज ब्लैक एल्कली सॉइल. ओके, सो आपको डिफरेंस पकड़ना है. सेलेनाइजेशन में व्हाइट कलर का लेयर आपको मिलेगा, एंड इन सोलोडाइजेशन के केस में या एल्कलाइनाइजेशन के केस में आपको ब्लैक कलर का भी मिल सकता है. तो दैट इज व्हाई ब्लैक कलर का ही और से नहीं है, दैट इज ड्यू टू ऑर्गेनिक मैटर. ओके, और कोई रीजन नहीं है, ठीक है. सो यहाँ पे आपको थोड़ा सा एक कंसेप्चुअल इंफॉर्मेशन आपको जानना है कि जो सोडियम कार्बोनेट है, दैट इज 100 टाइम्स मोर सोल्यूबल, मतलब ये पानी में ज्यादा जल्दी मिल जाता है एज कंपेयर टू कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट. ओके, सो एज द सॉइल ड्राइज, मोस्ट ऑफ द कैल्शियम एंड मैग्नीशियम कार्बोनेट्स आर प्रेसिपिटेटेड एज कार्बोनेट्स. जैसे कैल्शियम कार्बोनेट मैंने जब आपको वो बात समझा रहा था, कैल्सिफिकेशन, मैंने आपको बताया था कि चंक्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट आपको मिलेगा डेप्थ में बी होराइजन के आसपास. ओके, सो ये वही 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 कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं कि ऐसे कैल्शियम एंड मैग्नीशियम प्रेसिपिटेड एज कार्बोनेट्स बिफोर एन ए. ओके, क्योंकि कैल्शियम और मैग्नीशियम कम सॉल्युबल है, मतलब वो सॉइल सॉल्यूशन में ज्यादा नीचे नहीं जाएगा, बट सोडियम जो है, सोडियम कार्बोनेट चला जाएगा, क्योंकि दैट इज 100 टाइम्स मोर सॉल्युबल. ओके, एंड दस Na इज एक्सचेंज साइट इज हाई, मतलब अगर उसका सोल्यूबिलिटी ज्यादा है, तो जिसका अगर सोल्यूबिलिटी ज्यादा है, सपोज आप मान लो इसका सोल्यूबिलिटी ज्यादा है, तो दैट विल गो डीप.
ओके, कैल्शियम और मैग्नीशियम का कम है तो वो ज्यादा नहीं जाएगा, तो अगर यहाँ पे है लेवल तो किसका चांस है सॉइल सरफेस में जाने की और किसका चांस है वहीं पे रह के चंक्स फॉर्मेशन होने का, ऑब्वियसली कैल्शियम एंड मैग्नीशियम का। ऑलराइट, बट जो ज्यादा सॉल्युबल है दैट विल मिक्स अप इन द सॉइल सॉल्यूशन, ओके, दैट इज सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट इज सॉल्यूशन, तो सॉल्वेंट है यहाँ पे वाटर, सॉल्यूट इज सोडियम, ओके, एंड दैट विल एक्सचेंज। सपोज आप मान लो ये आपका प्लांट रूट है एंड ये आपका सॉइल है, ओके, तो रूट एंड सॉइल के बीच एक्सचेंज होगा, आयन एक्सचेंज, ओके, एंड सॉइल और सॉइल के बीच में भी हो सकता है, दैट इज सॉलिड टू सॉलिड एक्सचेंज, जिसको हम कॉन्टैक्ट एक्सचेंज बोलते हैं, ओके, सो ये एकदम अंदर का केमिस्ट्री हो गया। बट यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, ये वाला पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है, ये वाला पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कंसेप्ट है। अब हम आते हैं पीएचईसी के बात करेंगे, ऑलराइट, तो एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज ईएसपी जो सेलाइनाइजेशन के या सेलाइन सॉइल के केस में इट इज लेस देन 15, बट इन केस ऑफ सोलोडाइजेशन या अल्कलाइजेशन वो मोर देन 15 है। ईएसपी एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज, सोडियम तो सोलोडाइजेशन मतलब सोडियम ही है, तो ऑब्वियसली वो 15 से ज्यादा है। पीएच की बात करेंगे हम लोग, तो पीएच इज आपका, जस्ट एक सेकेंड मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर देता हूं, ओके, सो आई होप दैट मैं जो भी आप लोगों को समझा रहा हूँ कॉन्सेप्ट्स आप सबको समझ में आ रहा है, क्योंकि सम ऑफ यू हैव टोल्ड मी दैट थोड़ा सा हिंदी में भी समझाइए, तो मैं आज आई एम ट्राइंग माई बेस्ट टू कवर अप टू कंटिन्यू इन हिंदी लैंग्वेज, ओके, जो भी आप लोगों को समझ में नहीं आएगा प्लीज फील फ्री टू आस्क मी बैक, ओके, एंड आई बिलीव दैट आप सबको कॉन्सेप्ट्स क्लियर होगा, आपको सबको सीखने को भी मिलेगा, एंड यू ऑल विल रीच योर डेस्टिनेशन, आई बिलीव दैट एंड आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट फॉर दैट, ओके, सो अभी हम बात करते, वी आर टॉकिंग अबाउट पीएच, सो पीएच इन केस ऑफ अल्कलाइनाइजेशन दैट इज योर मोर देन 8.5, ओके, आप चाहे तो लिख सकते हो दैट इज मोर देन 8.5, ऑलराइट, सो इसका भी एक क्लासिफिकेशन है, हाईली अल्कलाइन, लेस अल्कलाइन, मॉडरेट अल्कलाइन, तो उतना डीप जाने की अभी जरूरत नहीं है, जस्ट यू रिमेंबर मोर देन 8.5, ओके, सो जो ईसी है दैट इज लेस देन 4, ओके, यूनिट, यूनिट इज वेरी इंपॉर्टेंट, यूनिट ऑफ पीएच ईसी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एंड एंड एस ए आर, ओके, एक कंसेप्ट है छोटा सा जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, या आप उसका फॉर्मूला याद रख लीजिएगा, दैट इज एस ए आर, इसको हम बोलते हैं एस ए आर, ओके, दैट इज द सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशियो, ओके, दैट इज द रेशियो ऑफ सोडियम टू कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आयन्स प्रेजेंट इन द सॉयल सॉल्यूशन, ओके, सोडियम इन रिस्पेक्ट टू कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, तो उसका फॉर्मूला आप चाहे एक बार लिख सकते हो, एस ए आर इज इक्वल टू, सो अगर आप नहीं भी लिखना चाहते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बुक में आपको मिल जाएगा, ओके, सोडियम अपॉन कैल्शियम प्लस यहाँ पे आपका कैल्शियम आएगा, ओके, एंड यहाँ पे आपका मैग्नीशियम आएगा, ओके, अपॉन टू, ये मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि यहाँ से कई इन सम केसेस यू नो न्यूमेरिकल्स पूछ लेते हैं, ओके, कुछ जगहों में कुछ काफी एग्जाम्स में मैंने देखा है कि न्यूमेरिकल्स पूछ लेते हैं, ओके, तो वो जो न्यूमेरिकल्स होता है वो डायरेक्ट फॉर्मूला से सॉल्व होगा, ओके, तो इन दैट केसेस आपको क्या करना है कि आपको फॉर्मूला याद रखना है, ऑलराइट, एक और फॉर्मूला आएगा आपका कार्बोनेट एंड बाइकार्बोनेट का, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल इतना ही चाहिए, ओके, सो पीएच मैं कंपैरिजन कर देता हूं, अभी आप लोग प्लीज अटेंशन दीजिए, अभी हम इसको कंपाइल कर रहे हैं, वी जस्ट कंप्यूटिंग दिस पार्ट, सेलाइनाइजेशन पीएच, सेलाइन सॉल का पीएच लेस देन 8.5, अल्कली सॉल का मोर देन 8.5, पीएच इन केस ऑफ सेलाइन, ईसी इन केस ऑफ सेलाइन सॉल मोर देन 4, इन केस ऑफ अल्कली सॉल लेस देन 4, ईएसपी सेलाइन सॉल में लेस देन 15, इन केस ऑफ अल्कली इट इज मोर देन 15, एंड अल्कली सॉइल या सोलोडाइजेशन में एक कंसेप्ट आपका है एस ए आर, ओके, सोडियम, तो सोडियम आयंस इन रिस्पेक्ट टू कैल्शियम एंड मैग्नीशियम इन सॉइल सॉल्यूशन, इसका फॉर्मूला मैंने बता दिया,
आई होप आप सब लोग इसको कर सकते हो. ओके, नाउ वील मूव टू द नेक्स्ट कंसेप्ट, दैट इज पेडो डार्विशन. ओके, पेडो डार्विशन क्या है हम ये देखेंगे एंड वील अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर टर्म. ओके, पेडो डार्विशन. सो पेडो डार्विशन भी जस्ट लाइक द रिमेनिंग प्रोसेसेस जो भी हम लोग अभी तक स्टडी किए हैं, एलिवेशन, एलुविएशन, एक्स वाई जेड, एबीसीडी, बहुत कुछ, सब कुछ लेके. ओके, इन सिमिलर वे पेडो डार्विशन भी एक और प्रोसेस है विच प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन सॉइल फॉर्मेशन. ओके, ये भी प्रोडक्टिव सॉइल्स फॉर्म करने के लिए ये बहुत ऑपरेटिव है ये प्रोसेस. ओके, तो इसमें क्या होता है, जनरली सॉइल्स मिक्स हो जाता है. मीन्स मैं आपको जस्ट दिखाऊंगा एक इन जस्ट एक डायग्राम के फॉर्म में. सपोज आप मान लीजिए ये आपका सॉइल के पार्टी का, तो यहाँ पे क्या होगा, ये सॉइल्स मिक्सअप होगा. ओके, सॉइल में मिक्सिंग होगा. क्यों मिक्सिंग होगा? मे बी बिकॉज ऑफ द प्रॉपर्टीज एग्जिस्टिंग, मे बी बिकॉज ऑफ लेबर मूवमेंट, मे बी बिकॉज ऑफ टिलेज, मे बी बिकॉज ऑफ इंटर कल्टिवेशन प्रैक्टिसेस एटसेट्रा. ओके, देयर विल बी कंप्लीट मिक्सिंग ऑफ सॉइल. ओके, सो बहुत सभी सॉइल्स में एक एक्सटेंट तक, टू ए सर्टेन एक्सटेंट, सभी सॉइल्स में मिक्सिंग होता है. कुछ सॉइल्स में मिक्सिंग बहुत ज्यादा होता है, उनको हम बोलते हैं सेल्फ चर्निंग सॉइल्स. फॉर एग्जाम्पल, ब्लैक सॉइल ऑर्डर वर्टिसोल फाउंड इन महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश. ओके, उड़ीसा में भी ब्लैक सॉइल पाया जाता है, ऐसी बात नहीं है ओनली कन्फाइंड टू महाराष्ट्र एंड एमपी, नो, उड़ीसा में भी ब्लैक सॉइल पाया जाता है. ओके, साउथ इंडिया में भी आप अगर जाएंगे तो भी मिलेगा आपको. ओके, तो ये जो मिक्सिंग होता है ना, इसका तीन टाइप्स है. ओके, देयर आर थ्री कॉमन टाइप्स ऑफ दिस पर्टिकुलर पेडो डार्विशन. सो सबसे पहला है फोनल पेडो डार्विशन. ओके, सो फोनल मीन्स इट इज द मिक्सिंग ऑफ सॉइल बाय एनिमल्स, सच एज जो भी एनिमल्स आप सॉइल में रहते हैं, वट एवर एनिमल्स इट स्टेज देयर, एंट्स, अर्थवर्म्स, मोल्स, रोटेंट्स. ओके, ह्यूमंस. अब ह्यूमंस कैसे मिक्स करेंगे, यू विल आस्क मी सर अब हम कैसे मिक्स करते हैं? हम मिक्स नहीं करते, हमारा जो एक्टिविटीज होता है सॉइल में, फील्ड में, दैट मिक्सेस. फ्रीक्वेंट मूवमेंट, अगर हमारा फ्रीक्वेंट मूवमेंट हो रहा है, ओके, तब ये हो सकता है इन केसेस ऑफ ब्लैक सॉइल. ब्लैक सॉइल का एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बताऊंगा. आप लोग जो महाराष्ट्र से हो, आप लोग ध्यान से जस्ट यू नो लिसन मी, एंड दोज़ हू आर फ्रॉम एमपी यू कैन ऑल्सो लिसन मी. सभी लोग सुन सकते हो, बट आई थिंक महाराष्ट्र के लोग दे आर मोर एक्वेंटेड विद ब्लैक सॉइल. फ्लोरल में एक बार खत्म कर देता हूँ. फ्लोरल मीन्स बाय प्लांट्स. ओके, फ्लोरल मीन्स मिक्सिंग ऑफ सॉइल बाय प्लांट एक्टिविटीज. ओके, और उसके बाद लास्ट है आपका आर्जिलो पेडो डार्विशन. सो इट, ये जो है आर्जिलो पेडो डार्विशन मीन्स इट इज द मिक्सिंग ऑफ सॉइल इन द सोलम. ओके, बाय द चर्निंग प्रोसेसेस. चर्निंग मीन्स मिक्सिंग अप. ओके, ये कब होता है, जब सॉइल में स्वेलिंग एंड श्रिंकेज होता है. ओके, तब जाके ये सॉइल ऐसे मिलता है. सो दैट इज बेसिकली ऑब्जर्व इन द डीप ब्लैक कॉटन सॉइल इन महाराष्ट्र, सॉरी इन ब्लैक सॉइल. ओके, इन ब्लैक सॉइल. तो मैं अभी बताता हूँ ब्लैक सॉइल का कंसेप्ट क्या है. सपोज आप मान लो ये ब्लैक सॉइल है. ओके, ब्लैक सॉइल में क्या होता है कि उनका कुछ प्रॉपर्टीज ही ऐसा है. ब्लैक सॉइल में बी होराइजन नहीं होता. आप लोग अब प्लीज मेक ए नोट, जो बी होराइजन है वो ब्लैक सॉइल में नहीं है. क्यों नहीं है? बिकॉज वो सॉइल जो है दैट इज ऑटोमेटिकली चर्निंग. क्या होता है ब्लैक सॉइल में, बहुत सारे वाइट क्रैक्स फॉर्मेशन होते हैं. ओके, देयर आर लॉट ऑफ वाइट क्रैक्स इन ब्लैक सॉइल इन केस ऑफ ड्राई टाइम, जब बारिश नहीं है. ओके, उस टाइम क्या होता है, जो ये वाइट क्रैक्स है, वहां से सॉइल एंड सरफेस में जो भी है द मटेरियल्स, इट गोज डाउन बाय द क्रैक्स इनसाइड. ऑलराइट, ऑन द अदर हैंड, जब वहां पे टिलेज होगा या जब वहां पे आप मान लो कि कल्टीवेशन करने का टाइम आ गया, रेनफॉल है, मॉइस्चर है, सफिशियंट कंडीशंस प्रिवेलिंग है, तब जाके क्या होता है, टिलेज के कारण ये जो नीचे गया है ना मिट्टी, वो ऊपर आ जाते हैं. ओके, इसको हम बोलते हैं कि स्वेलिंग एंड श्रिंकेज. एक बार वो ऊपर से नीचे जाते हैं एंड देन फ्रॉम बिलो इट कम्स टू द सरफेस. ओके, सो ये ऑटोमेटिकली भी होता है एंड व्हेनेवर देयर इज एनी लेवर मूवमेंट, देयर इज फ्रीक्वेंटली, अगर आप वहां पे मूवमेंट करते हो फ्रीक्वेंट एनिमल्स से, अगर आप जो कैटल्स है, जो भी आप यूज करते हो, उससे भी ये हो सकता है. ओके, एक बार बाई क्रैक्स
सरफेस से वो नीचे जाते हैं पार्टिकल्स, एंड फिर टीएच के कारण वो नीचे से ऊपर आ जाते हैं। ओके, तो ये है आपका मिक्सिंग। ओके, इसको हम बोलते हैं चर्निंग। तो ये आपको हर सॉइल में नहीं मिलेगा, ये आपको मिलेगा डीप ब्लैक कॉटन सॉइल्स में और इन वर्टिसोल्स। ऑलराइट, नाउ इन अ रैपिड फायर विल सी द क्वेश्चंस जो आई एश्योर यू, आई प्रोवाइड यू 100% गारंटी कि आपको इस आठ जो मैंने क्वेश्चंस हाईलाइट किया है फ्रॉम हियर यू 100% गेट सम क्वेश्चंस इन योर एग्जाम्स, चाहे वो कंपिटिटिव हो, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में हो या डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में। डिस्क्राइब लेटराइजेशन विथ रिएक्शन, आपको रिएक्शन देना पड़ेगा, रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कंसेप्ट में कुछ नहीं लिखा, कम लिखा, जस्ट डिफिनेशन लिखा, अगर आपने रिएक्शन दिया फुल मार्क्स। ओके, बिकॉज टीचर को पता चलता है कि दिस पर्टिकुलर स्टूडेंट्स दैट ही नोज द कंसेप्ट, तभी वो रिएक्शन लिख पाया। नेक्स्ट इज व्हाट आर द कंडीशंस फेवरिंग पोर्टोलाइजेशन, यहाँ पे पोर्टोलाइजेशन नहीं पूछा, व्हाट आर द कंडीशंस पूछा, मीन्स क्लाइमेटिक कंडीशन आएगा, पेरेंट मटेरियल आएगा, वेजिटेशन आएगा। ओके, तो इससे वो लोग ये भी पता कर लेंगे कि आप कितना जानते हो पोर्टोलाइजेशन के बारे में। ओके, या आपको आप ये पूछ सकता है कि कंट्रास्ट और डिफरेंशिएट बिटवीन पोर्टोलाइजेशन एंड लेटराइजेशन, क्वेश्चंस आता ही आता है, क्योंकि ये ऐसे पॉइंट्स है जहां पे एक स्टूडेंट का कंसेप्ट पता चलता है। कैल्सिफिकेशन विद रिएक्शन, पीएच, ईसी एंड SAR of saline and alkaline soils, values पूछा गया है यहाँ पे। All right, name of major salts forming salt affected soils, which states are highly in acidic saline, तो saline and alkaline में जो है वो I think most probably आपका गुजरात है। Okay, गुजरात में सबसे ज्यादा है, आप ये बात ध्यान में रखना। And please recheck, UP में भी बहुत सारा problematic soils है saline and alkaline। नेक्स्ट ग्लीजेशन, ग्लीजेशन मतलब मैंने आपको बताया था, मैं आई एम नॉट गोइंग टू आंसर, ये आप लोगों के लिए टास्क है। इलेबोरेट एलुविएशन एंड इलुविएशन, प्लस आप एक और ले लो होराइजनेशन। ओके, तो ये आठ क्वेश्चंस पे आप लोग थोड़ा सा वर्कआउट कीजिए, इसको देखिए, आंसर्स ढूंढिए, जो भी मेरा पीपीटी है उसका हेल्प लीजिए, टेक द हेल्प ऑफ एनीथिंग। अभी इन टूडेज जनरेशन एवरीथिंग इज एन ओपन सोर्स, आपको हर जगह हर कुछ मिलेगा। ओके, सो ट्राई वर्किंग आउट ऑन दिस क्वेश्चंस, inform me about any queries and any issues and problems if you face. Okay, so I'll catch you in our next class, in the next session, and I'll try to bring my best to bring something jo aap logo ko chahiye, aap ke need ke liye crop course hai. All right, so that's all for today's session. I hope aap sabko acha laga, agar acha laga to please subscribe to our channel and to our telegram link, aur bhi zabardast lectures aayenge aapke paas. Okay, so thank you for today. Thank you everyone for the session.